अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। एक जालिम मलाइका का बहुत ही दिलचस्प वाक़या। जंगल के करीबी जजीरे बर्फानी इलाके में एक जालिम मलाइका हुकूमत करती थी, जहां मलाइका की इजाज़त के बगैर कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकती थी। वो हर काम अपने तरीके और रोब से करवाने की आदी थी, मगर ये मलाइका अब तक औलाद से महरूम थी। ये शायद उसकी बदकिस्मती थी या रियाया की बद्दुआएं। मलाइका इतने अरसे तक साहिब औलाद न हो सकी। फिर एक रोज़ ऐसी अनहोनी हुई कि किसी को इस पर यकीन भी नहीं आया। मलाइका के यहाँ एक खूबसूरत सी नरम नरम पोले पोले गालों वाली गुड़िया ने जन्म दिया, जो इतनी खूबसूरत थी जो भी उसे कोई देखता देखता ही रहता। मलाइका ने उसका नाम शहरबानो रखा। दिन गुजरते गए और शहरबानो बड़ी होने लगी, लेकिन एक हैरत अंगेज बात यह थी कि औलाद की दौलत पाकर भी मलाइका के रवैये में कोई फ़र्क नज़र नहीं आया, बल्कि वो पहले से ज़्यादा मगरूर हो गई। शहजादी शहरबानो कभी कभी अपने माँ के रवैये से परेशान हो जाती थी। वो समझती थी कि सब इंसान बराबर होते हैं और उनमें कोई ऊंच नीच नहीं होनी चाहिए। रियाया भी अपनी शहजादी शहरबानो से बहुत प्यार करती थी। एक रोज़ शहजादी ने अपनी जालिम माँ को सबक सिखाने का सोचा और फिर उसने बर्फानी जजीरे में रियाया के लोगों के साथ खुफिया फैसला कर बर्फानी पहाड़ों को तूफान की शक्ल में तब्दील करने का फैसला किया, ताकि मलाइका तमाम चीज़ों से महरूम हो जाए और उसमें भी महरूमी का एहसास पैदा हो। अगले रोज़ मलाइका अपने वजीरों की किसी गलती पर गरज रही थी। महल का दरबान परेशानी के आलम में मलाइका को तूफान की खबर देने पहुंचा। ये सुनकर वो सख्त परेशान हो गई। अब तो उसे अपने सब जुल्म याद आने लगे जो उसने रियाया पर ढाए थे। इधर तूफान बढ़ते बढ़ते महल के दरवाजे तक पहुंच गया तो मलाइका अपने रवैयों पर लोगों से माफ़ी मांगने लगी और आइंदा किसी पर जुल्म ना करने का अहद किया। शहजादी शहरबानो ने जब ये देखा तो उसने मनसूही तूफान को ख़त्म करने का हुक्म दिया। फिर उस जजीरे पर लोग हंसी खुशी रहने लगे। कहते हैं वहाँ बर्फ़ की मुश्किल ज़िंदगी भी खुशहाल दिखाई देती थी और हर तंगी में भी आसानी नज़र आती थी। उम्मीद है कि आप सब भाइयों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि मिलते रहें मज़ीद ऐसी अच्छी वीडियो के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़।